पटना बारिश के दिनों में कुछ ज्यादा ही खूबसूरत दिखता है। पर हाँ, ऐसा सिर्फ बारिश के दिनों में होता है, जहाँ रास्तों पर बाकी चीजों का शोर नहीं सुनाई देती है तो सिर्फ बारिश के बूंदों की आवाज। एंड वी आर द पीपल ऑफ पटना। हमें तब गंगा किनारे जाना सबसे ज्यादा पसंद है, जहाँ इतनी शोर के बीच नदियों के ठहराव को सुना जा सके। लाइक सी वॉन्ट टू शो अस अ मिरर कि इतनी भाग दौड़ के बीच हमें थोड़ा रुकना चाहिए, थोड़ा ठहरना चाहिए, कुछ देर खुद के साथ बैठा जाए ताकि हम बहुत बातें करें सिर्फ खुद से। मैं समझता हूँ कि बारिश नेचर का एक अद्भुत प्रक्रिया है। जब आप आसमान की तरफ देखते हुए कुछ विस्पर करें और वो सच होंगे, इसका प्रूवेनली एश्योरेंस मिल जाए। सो नेक्स्ट टाइम व्हेनेवर यू सी बारिश इन पटना, आप एक बार गंगा किनारे जाकर जरूर बैठिएगा। सो शेयर दिस टू योर फ्रेंड जिसने कल की बारिश में कुछ ऐसा ही फील किया। एंड फॉलो अस बिहार को और अच्छे से जानने के लिए।